BA, BCom, BSc, MA, MCom करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें महाकाल कंप्यूटर्स DAV PG कॉलेज के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान। शादी विवाह मंगनी और बर्थडे पार्टी के लिए एसी हॉल और एसी रूम के साथ होटल सिवान पैलेस बिल्कुल आपके बजट में उपलब्ध है। सबसे सस्ता, सबसे अच्छा। पता SKG मिल बाईपास रोड, चमरा मंडी, सिवान। मंत्री का लड़का मंत्री बनता है, विधायक का लड़का विधायक बनता है और आपका लड़का गुजरात में मजदूर बनता है। जनसुराज पदयात्रा के दौरान सारण के आमनौर में एक आम सभा को संबोधित करते हुए प्रशांत किशोर ने कहा कि बिहार में दल कैसे बनता है ये तो आपको पता है। जो दल बनाता है वो उस दल का नेता हो जाता है और उसके बाद उसका बेटा उस दल का नेता बन जाता है। जो उस दल का समर्थन करते हैं वो जीवन भर उस दल का झंडा उठाकर घूमते हैं। जैसे नेता के बच्चों में ही सारी समझदारी है। विधायक का बेटा विधायक बनता है, मंत्री का बेटा मंत्री बनता है और बिहार का लड़का सूरत में जाकर मजदूर बनता है। इस दुर्दशा से निकलना है तो अपने लिए नहीं, अपने बच्चों के लिए आपको खड़ा होना पड़ेगा। एक नई व्यवस्था बनाने में आपको अपना कंधा लगाना पड़ेगा। वोट आप जिसको देना चाहते हैं उसको दीजिए, लेकिन वोट दीजिए अपने बच्चे के भविष्य के लिए, उनकी पढ़ाई और रोजगार के लिए। अगर आप वोट जाति, धर्म, नाली, गली पर देंगे तो जिस दुर्दशा में आप रह रहे हैं उससे बाहर आपको कोई नहीं निकाल सकता। न तो बिहार में दल कैसे बनाता, जे बनैलस दल उहे हो गए दल के नेता। आईओ कह दलस कि हमारा बात हो या हमार बेटा। आ तू लोग जतना बड़ा था बिहार में, जीवन भर हमने के बंधुआ मजदूरी कर झंडा लेके घूम, जैसे बुझा था कि खाली नेते के लैकन के समझदारी बा। विधायक के लैका विधायक बनी, मंत्री के लैका मंत्री बनी, जो बिहार के लैका बड़ा सन हूँ कहा गई हम जाके सूरत में मजदूरी करी। इस दुर्दशा से निकलना है तो अपने लिए नहीं तो अपने बच्चों के लिए खड़ा होइए, कंधा लगाइए, एक नई व्यवस्था बनाइए। और वोट चाहे जेकरा के मन बोकरा के दी ही, हमरवा से हाथ जोड़ के इतने कहतनी कि वोट दीजिए अपने बच्चों के लिए, वोट दीजिए उनके पढ़ाई और रोजगार के लिए, तभी बिहार सुधरेगा। और ना दे जात पर दे, धर्म पर दे, नाली गली पर दे, 5 किलो अनाज पर दे तो जीवन भर भीख मांगत रहो, कोनो ऐसे निकाल ना सके कोई आदमी।